सो हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर चैनल डिवाइन इंस्टीट्यूट फॉर लर्निंग। कैसे हैं आप सभी बच्चों? आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्लास टेंथ हिस्ट्री का आपका जो चैप्टर नंबर फर्स्ट है, द राइज ऑफ नेशनलिज्म इन यूरोप। आज हम इस चैप्टर के एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज होंगे आपके टर्म फर्स्ट एग्जामिनेशन के लिए। और बच्चों मैं आपको बता दूं कि मैंने इस चैप्टर के एमसीक्यूज का पार्ट फर्स्ट अपलोड कर दिया है, जिसमें हमने स्टार्टिंग के 20 क्वेश्चंस कवर किए हैं। और इस वीडियो में पार्ट टू में हम लोग रिमेनिंग क्वेश्चंस को कवर करेंगे। और बच्चों जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल के साथ जुड़ना चाहते हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे कि वो चैनल के लेटेस्ट अपडेट्स की नोटिफिकेशन सबसे पहले पा सकें। तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं रिमेनिंग क्वेश्चंस को। 21st क्वेश्चन है आपका, व्हाट डिड द सिविल कोड ऑफ 1804 ब्रिंग अबाउट? ऑप्शन नंबर ए है राइट बाय बर्थ टू ऑल फैसिलिटीज ऑफ स्टेट। ऑप्शन नंबर बी है डिड अवे विद ऑल प्रिविलेजेस बेस्ड ऑन बर्थ, एस्टैब्लिश्ड इक्वालिटी बिफोर द लॉ एंड सिक्योर्ड द राइट टू प्रॉपर्टी। ऑप्शन नंबर सी है आपका नो राइट टू प्रॉपर्टी। ऑप्शन नंबर डी है नो राइट टू इक्वालिटी। एंड योर आंसर इज ऑप्शन नंबर बी, did away with all privileges based on birth, established equality before the law and secured the right to property. 22nd question है आपका, which region was the civil code exported to? option number A है Switzerland and Italy, option number B है Italy and Germany, option number C है Switzerland and Germany, option number D है Dutch Republic in Switzerland in Italy and Germany. And your answer is option number D, Dutch Republic in Switzerland in Italy and Germany. 23rd क्वेश्चन है आपका, व्हाट डिड नेपोलियन डू इन द रूरल एरियाज ऑफ दीज रीजन्स? ऑप्शन नंबर ए है सिंप्लीफाइड एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स, एबॉलिश द फ्यूडल सिस्टम एंड फ्रीड पीजेंट्स फ्रॉम सर्फडम एंड मोनोरल ड्यू। ऑप्शन नंबर बी है मेड एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रिक्ट, ऑप्शन नंबर सी है इनकरेज द फ्यूडल सिस्टम, ऑप्शन नंबर डी है पुट टैक्सेस ऑन द पीजेंट्स। एंड योर आंसर इज ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, What changes did Napoleon bring about in the towns? Option number A है guild restrictions were removed, transport and communication systems were improved, peasants, artisans, workers and new businessmen employed a new found system. Option number B है transport communication systems were improved. Option number C है peasants, artisans, workers and new businessmen had to pay tax. Option number D है guild restrictions remained as they were. And your answer is option number A. 25th question है हमारा, In mid 18th century Europe, what was the status of Germany, Italy and Switzerland? Option number A है they were divided into kingdoms, duchies and cantons whose rulers had their autonomous territories. Option number B है they were sovereign states. Option number C है they were democracies. Option number D है they were republics. And your answer is option number A. They were divided into kingdom, duchies and cantons whose rulers had their autonomous territories. Next hai, when did Napoleon invade Italy? Option number A hai 1777, option number B hai 1797, option number C hai 1787, option number D hai 1767. Answer hai aapka option number B 1797. Next question hai, which territories were included under the Habsburg Empire? Option number A hai Alpine regions, the Tyrol, Austria, Hungary and the Swedenland, Bohemia, Lombardy and Ventinia. Option number B है Tyrol, Austria and the Swedenland. Option number C है Bohemia, Lombardy and Ventinia. Option number D है Swedenland, Bohemia, Lombardy. And your answer is option number A. 28th question है, When did industrialization take place in France and parts of the German states? Option number A है 18th century, option number B है later 18th century, option number C है 19th century, option number D है mid 18th century. And your answer is option number C, 19th century.
नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज लिबरलाइजेशन लिबरलिज्म. ऑप्शन नंबर ए है लिबरलिज्म डिराइव्स फ्रॉम द लैटिन रूट लाइवर मीनिंग फ्री फ्रीडम फॉर द इंडिविजुअल इक्वालिटी ऑफ ऑल बिफोर द लॉ. ऑप्शन नंबर बी है एंड ऑफ ऑटोक्रेसी. ऑप्शन नंबर सी है इक्वल रूल्स फॉर ऑल. ऑप्शन नंबर बी है लिबर्टी टू द अपर क्लास. एंड योर आंसर इज ऑप्शन नंबर ए. 30th क्वेश्चन है आपका व्हाट इज सफरेज. ऑप्शन नंबर ए है राइट टू प्रॉपर्टी. ऑप्शन नंबर बी है राइट टू जस्टिस. ऑप्शन नंबर सी है राइट टू वोट. ऑप्शन नंबर डी है राइट टू कंप्लेन. आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी राइट टू वोट. नेक्स्ट है इन रेवोल्यूशनरी फ्रांस द राइट टू वोट एंड टू गेट इलेक्टेड बाई वॉज ग्रांटेड एक्सक्लूसिवली टू डैश. ऑप्शन नंबर ए है प्रॉपर्टी ओनिंग मैन. ऑप्शन नंबर बी ऑल. ऑप्शन नंबर सी मैन एंड वुमेन. ऑप्शन नंबर डी अपर क्लास. आंसर है आपका प्रॉपर्टी ओनिंग मैन. नेक्स्ट है अ मर्चेंट ट्रेवलिंग इन 1833 फ्रॉम हमबर्ग टू नूरेनबर्ग टू सेल हिज गुड्स वुड हैव हैड टू पास थ्रू डैश. ऑप्शन नंबर ए है 11 कस्टम बैरियर्स. ऑप्शन नंबर बी नो कस्टम बैरियर्स. ऑप्शन नंबर सी 6 कस्टम बैरियर्स. ऑप्शन नंबर डी 3 कस्टम बैरियर्स. एंड योर आंसर इज ऑप्शन नंबर ए 11 कस्टम बैरियर्स. नेक्स्ट व्हेन वाज द कस्टम यूनियन और जोवेवेरियन फॉर्म एट द इनिशिएटिव ऑफ प्रुशिया एंड जॉइंड बाय मोस्ट ऑफ द जर्मन स्टेट्स. ऑप्शन नंबर ए है 1836. ऑप्शन नंबर बी है 1834. ऑप्शन नंबर सी है 1837. ऑप्शन नंबर डी है 1835. करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर बी 1834. नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट डिड द कस्टम यूनियन और जोलवेरियन डू. ऑप्शन नंबर ए है अबॉलिश टैक्स. ऑप्शन नंबर बी है अबॉलिश ट्रैफिक बैरियर्स एंड रिड्यूस द नंबर ऑफ करेंसीज फ्रॉम ओवर 30 to 2. ऑप्शन नंबर सी है अबॉलिश ट्रैफिक चार्जेस एंड रिड्यूस द करेंसीज टू 5. ऑप्शन नंबर बी है ओनली अबॉलिश ट्रैफिक बैरियर्स. करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर बी. नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हेन वाज नेपोलियन डिफीटेड. ऑप्शन नंबर ए है 1815. ऑप्शन नंबर बी है 1820. ऑप्शन नंबर सी है 1817. ऑप्शन नंबर डी है 1821. करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर ई 1815. नेक्स्ट व्हाट वाज कंजर्वेटिज्म. ऑप्शन नंबर ए है स्ट्रिक्ट रूल्स ऑन द सोसाइटी. ऑप्शन नंबर बी है सोशल नॉर्म्स बिकम कंजर्वेटिव. ऑप्शन नंबर सी है मोनार्ची द चर्च सोशल हेरिटेज प्रॉपर्टी एंड द फैमिली शुड बी प्रिजर्व्ड. ऑप्शन नंबर डी है डिफरेंट नॉर्म्स फॉर डिफरेंट क्लासेस. करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर सी. नेक्स्ट क्वेश्चन व्हेन डिड द ट्रीटी ऑफ वेना टेक प्लेस एंड हु वर द पार्टिसिपेंट्स. ऑप्शन नंबर ए है 1816 ब्रिटेन रशिया प्रुशिया. ऑप्शन नंबर बी है 1815 ब्रिटेन रशिया प्रुशिया ऑस्ट्रिया. ऑप्शन नंबर सी है 1820 ब्रिटेन एंड रशिया. ऑप्शन नंबर डी है 1817 रशिया प्रुशिया ऑस्ट्रिया. करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी 1815 ब्रिटेन रशिया प्रुशिया ऑस्ट्रिया. नेक्स्ट क्वेश्चन हु आर गुसिप्पी मेज़ेनी व्हाट डिड ही डू. ऑप्शन नंबर ए है फ्रेंच रेवोल्यूशनरी फॉर्म ग्रुप्स. ऑप्शन नंबर बी है ब्रिटेन स्टेट्समैन गिव अ स्पीच. ऑप्शन नंबर सी है रशियन पॉलिटिशियन रोट अ बुक. ऑप्शन नंबर डी है इलेटियन रेवोल्यूशनरी फाउंडेड टू अंडरग्राउंड सोसाइटीज यंग इटली इन मर्साइल्स एंड यंग यूरोप इन बर्ने एंड अपोज्ड मोनार्ची. करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी. नेक्स्ट क्वेश्चन हु सेड व्हेन फ्रांस स्नीजेस द रेस्ट ऑफ यूरोप कैचेस कोल्ड. ऑप्शन नंबर ए है नेपोलियन. ऑप्शन नंबर बी गुसिप्पी मेज़ेनी. ऑप्शन नंबर डी मेटरनिक. ऑप्शन नंबर डी लुइस फिलिपी. करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी मेटरनिक. नेक्स्ट क्वेश्चन व्हाट हैपेंड एट द ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपोल ऑफ 1832. ऑप्शन नंबर ए है रेवोल्यूशनरी नेशनलिज्म इन यूरोप स्पार्क्ड ऑफ. ऑप्शन नंबर बी है स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस अगेंस्ट द ग्रीस बिगेन. ऑप्शन नंबर सी है ग्रीस वाज रिकॉग्नाइज्ड एज एन इंडिपेंडेंट नेशन. ऑप्शन नंबर डी है यूरोपियन सिविलाइजेशन एंड मोबिलाइज्ड पब्लिक ओपिनियन टू सपोर्ट इस स्ट्रगल अगेंस्ट अ मुस्लिम एम्पायर. करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर सी ग्रीस
वॉज रिकॉग्नाइज्ड एज एन इंडिपेंडेंट नेशन। तो बच्चों मैं उम्मीद करता हूँ कि जो एमसीक्यू क्वेश्चंस हमने आज पार्ट सेकंड में कराए हैं वो भी आपको अच्छे लगे होंगे और अब आप बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर बहुत ही आसानी से कर पाए होंगे, और जो आपको क्वेश्चंस नहीं आते रहे होंगे वो इस वीडियो को देखने के बाद आपको आने लगे होंगे और आप 10th एग्जामिनेशन में बहुत ही आसानी से इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए बाय बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और एमसीक्यू क्वेश्चंस के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।